वो संदूक जो बारिश के बाद मिला, आज बारिश के बाद गली के कोने में एक पुराना सिंदूक मिला। इसके अंदर मेरी बचपन की तस्वीर के पीछे एक खत छुपा था, और खत में लिखा था, जिस शख्स को तुम ढूंढ रहे हो वो तुम्हारा इंतजार नहीं कर रहा। वो तुम्हें पहले ही माफ कर चुका है। बारिश अभी रखी थी, गली में जगह जगह पानी जमा था, मिट्टी की खुशबू हवा में फैली हुई थी। मैं बरसों बाद अपने पुराने महल से गुजर रहा था। अचानक गली के कोने में एक जंग लगा संदूक नजर आया, शायद बारिश के पानी से मिट्टी के नीचे से बाहर आ गया था। मैंने उसे उठाया, इस पर कोई नाम नहीं था, सिर्फ एक पुराना ताला लगा था। न जाने क्यों मैं उसे अपने साथ घर ले आया। मुखड़ा। आज बारिश के बाद गली के कोने में एक पुराना संदूक मिला। इसके अंदर मेरी बचपन की तस्वीर के पीछे एक खत छुपा था, और खत में लिखा था, जिस शख्स को तुम ढूंढ रहे हो वो तुम्हारा इंतजार नहीं कर रहा। वो तुम्हें पहले ही माफ कर चुका है। मैं देर तक वो जमला देखता रहा, मेरी जहन में सिर्फ एक शख्स का नाम आया, वो शख्स जिसे मैं बरसों से तलाश कर रहा था। इंतरा संदूक के अंदर मेरी पुरानी चीजें थी, एक लकड़ी की गाड़ी, कुछ कुंचे, एक टूटी हुई घड़ी, और एक तस्वीर। तस्वीर में मैं बेहद छोटा था, मेरे साथ मेरा सबसे अच्छा दोस्त खड़ा था। हम दोनों हंस रहे थे, हमने बचपन में वादा किया था, हम कभी एक दूसरे से दूर नहीं होंगे। मगर बड़े होते ही जिंदगी ने हमें अलग कर दिया। एक छोटी सी गलत फहमी हुई, हमने एक दूसरे से बात करना छोड़ दिया। फिर साल गुजरते गए, दर्द मैंने कई बार इसे तलाश करने की कोशिश की, पुराने दोस्तों से पूछा, पुराने महल में गया, मगर इसका कोई पता नहीं मिला। आखिर में मैंने सोचा शायद वो मुझे कभी माफ नहीं करेगा, और शायद यही वजह थी कि वो वापस नहीं आया। मैंने तस्वीर हाथ में उठाई, इसके पीछे एक बहकिया हुआ कागज था, मैंने उसे खोला, वही खत था। पल पल खत में लिखा था, अगर तुम ये पढ़ रहे हो तू शायद तुम्हें अब भी वो दिन याद है, जब हमने एक दूसरे से बात करना। छोड़ दी थी। मैंने तुम्हें बेहद ढूंढा, फिर एक दिन मुझे समझ आया के बाज रिश्ते दूरी से नहीं टूटते, खामोशी से टूटते हैं। मैं तुमसे नाराज था, मगर हमेशा नहीं, एक दिन मैंने तुम्हें दिल से माफ कर दिया। बस तुम्हें पकाने का मौका नहीं मिला, मेरी आंखें नम हो गई। खत के नीचे एक पता लिखा था, एक पुराने
सुबह का मेरा दिल तेज धड़कने लगा। मैंने फैसला किया कि मैं वहाँ जरूर जाऊंगा। आखिरी मुखड़ा। आज बारिश के बाद गली के कोने में एक पुराना संदूक मिला। इसके अंदर मेरी बचपन की तस्वीर के पीछे एक खत छुपा था, और खत में लिखा था, जिस शख्स को तुम ढूंढ रहे हो वो तुम्हारा इंतजार नहीं कर रहा। वो तुम्हें पहले ही माफ कर चुका है। अगली सुबह मैं इस पते पर रवाना हो गया। कस्बा बहुत छोटा था। लोगों से पूछते पूछते मैं एक पुराने मकान तक पहुंचा। दरवाजे के बाहर एक लकड़ी की कुर्सी रखी थी और इस पर वो बैठा था। वक्त में इसे बदल दिया था। बालों में सफेदी आ चुकी थी, चेहरे पर थकन थी मगर आंखें बुरी थी। मैं दरवाजे के सामने खामोश खड़ा रहा। इसने मेरी तरफ देखा। कुछ लम्हों तक हम दोनों कुछ नहीं बोले। फिर वो मुस्कुराया और बोला, तुम बहुत देर से आए हो। मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैंने कहा, मुझे लगा तुम मुझे कभी माफ नहीं करोगे। वो आहिस्ता से हंसा। मैं तू बेबी माफ नहीं करोगे। वो आहिस्ता से हंसा। वो संदूक जो बारिश के बाद मिला, आज बारिश के बाद गली के कोने में एक पुराना संदूक मिला। इसके अंदर मेरी बचपन की तस्वीर के पीछे एक खत छुपा था, और खत में लिखा था, जिस शख्स को तुम ढूंढ रहे हो वो तुम्हारा इंतजार नहीं कर रहा। वो तुम्हें पहले ही माफ कर चुका है। बारिश अभी रुकी थी। गली में जगह जगह पानी जमा था। मिट्टी की खुशबू हवा में फैली हुई थी। मैं बरसों बाद अपने पुराने महल से गुजर रहा था। अचानक गली के कोने में एक जंग लगा संदूक नजर आया। शायद बारिश के पानी से मिट्टी के नीचे से बाहर आ गया था। मैंने उसे उठाया। इस पर कोई नाम नहीं था, सिर्फ एक पुराना ताला लगा था। न जाने क्यों मैं उसे अपने साथ घर ले आया। मुखड़ा। आज बारिश के बाद गली के कोने में एक पुराना संदूक मिला। इसके अंदर मेरी बचपन की तस्वीर के पीछे एक खत छुपा था, और खत में लिखा था, जिस शख्स को तुम ढूंढ रहे हो वो तुम्हारा इंतजार नहीं कर रहा। वो तुम्हें पहले ही माफ कर चुका है। मैं देर तक वो जमला देखता रहा। मेरे जहन में सिर्फ एक शख्स का नाम आया। वो शख्स जिसे मैं बरसों से तलाश कर रहा था। इंतरा संदूक के अंदर मेरी पुरानी चीजें थी,
एक लकड़ी की गाड़ी, कुछ कुंचे, एक टूटी हुई घड़ी। और एक तस्वीर। तस्वीर में मैं बेहद छोटा था, मेरे साथ मेरा सबसे अच्छा दोस्त खड़ा था। हम दोनों हंस रहे थे, हमने बचपन में वादा किया था, हम कभी एक दूसरे से दूर नहीं होंगे। मगर बड़े होते ही जिंदगी ने हमें अलग कर दिया। एक छोटी सी गलत फहमी हुई, हमने एक दूसरे से बात करना छोड़ दिया। फिर साल गुजरते गए, दर्द मैंने कई बार इसे तलाश करने की कोशिश की, पुराने दोस्तों से पूछा, पुराने महल में गया, मगर इसका कोई पता नहीं मिला। आखिर में मैंने सोचा शायद वो मुझे कभी माफ नहीं करेगा, और शायद यही वजह थी कि वो वापस नहीं आया। मैंने तस्वीर हाथ में उठाई, इसके पीछे एक बह गया हुआ कागज था, मैंने उसे खोला, वही खत था। पल पल खत में लिखा था, अगर तुम ये पढ़ रहे हो तू शायद तुम्हें अब भी वो दिन याद है, जब हमने एक दूसरे से बात करना छोड़ दी थी। मैंने तुम्हें बेहद ढूंढा, फिर एक दिन मुझे समझ आया के बाज रिश्ते दूरी से नहीं टूटते, खामोशी से टूटते हैं। मैं तुमसे नाराज था, मगर हमेशा नहीं, एक दिन मैंने तुम्हें दिल से माफ कर दिया। बस तुम्हें पकाने का मौका नहीं मिला, मेरी आंखें नम हो गई। खत के नीचे एक पता लिखा था, एक पुराने कस्बे का। मेरा दिल तेज धड़कने लगा, मैंने फैसला किया कि मैं वहाँ जरूर जाऊंगा। आखिरी मुखड़ा। आज बारिश के बाद गली के कोने में एक पुराना संदूक मिला, इसके अंदर मेरी बचपन की तस्वीर के पीछे एक खत छुपा था, और खत में लिखा था, जिस शख्स को तुम ढूंढ रहे हो वो तुम्हारा इंतजार नहीं कर रहा, वो तुम्हें पहले ही माफ कर चुका है। अगली सुबह मैं इस पते पर रवाना हो गया, कस्बा बहुत छोटा था, लोगों से पूछते पूछते मैं एक पुराने मकान तक पहुंचा। दरवाजे के बाहर एक लकड़ी की कुर्सी रखी थी, और इस पर वो बैठा था, वक्त में इसे बदल दिया था। बालों में सफेदी आ चुकी थी, चेहरे पर थकन थी, मगर आंखें बुरी थी। मैं दरवाजे के सामने खामोश खड़ा रहा, इसने मेरे तरफ देखा, कुछ लम्हों तक हम दोनों कुछ नहीं बोले। फिर वो मुस्कुराया और बोला, तुम बहुत देर से आए हो, मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैंने कहा, मुझे लगा तुम मुझे कभी माफ नहीं करोगे। वो आहिस्ता से हंसा, मैं तू बहबे भी माफ नहीं करोगे। वो आहिस्ता से हंसा। वो संदूक जो बारिश के बाद मिला, आज बारिश के बाद गली के कोने में एक पुराना सिंदूक मिला। इसके अंदर मेरी बचपन की तस्वीर के पीछे एक खत छुपा
और खत में लिखा था, जिस शख्स को तुम ढूंढ रहे हो वो तुम्हारा इंतजार नहीं कर रहा। वो तुम्हें पहले ही माफ कर चुका है। बारिश अभी रखी थी, गली में जगह जगह पानी जमा था। मिट्टी की खुशबू हवा में फैली हुई थी। मैं बरसों बाद अपने पुराने महल से गुजर रहा था। अचानक गली के कोने में एक जंग लगा संदूक नजर आया। शायद बारिश के पानी से मिट्टी के नीचे से बाहर आ गया था। मैंने उसे उठाया, इस पर कोई नाम नहीं था, सिर्फ एक पुराना ताला लगा था। न जाने क्यों मैं उसे अपने साथ घर ले आया। मुखड़ा। आज बारिश के बाद गली के कोने में एक पुराना संदूक मिला। इसके अंदर मेरी बचपन की तस्वीर के पीछे एक खत छुपा था। और खत में लिखा था, जिस शख्स को तुम ढूंढ रहे हो वो तुम्हारा इंतजार नहीं कर रहा। वो तुम्हें पहले ही माफ कर चुका है। मैं देर तक वो जमला देखता रहा। मेरे जहन में सिर्फ एक शख्स का नाम आया। वो शख्स जिसे मैं बरसों से तलाश कर रहा था। इंतरा संदूक के अंदर मेरी पुरानी चीजें थी, एक लकड़ी की गाड़ी, कुछ कुंचे, एक टूटी हुई घड़ी। और एक तस्वीर में मैं बेहद छोटा था। मेरे साथ मेरा सबसे अच्छा दोस्त खड़ा था। हम दोनों हंस रहे थे। हमने बचपन में वादा किया था, हम कभी एक दूसरे से दूर नहीं होंगे। मगर बड़े होते ही जिंदगी ने हमें अलग कर दिया। एक छोटी सी गलतफहमी हुई। हमने एक दूसरे से बात करना छोड़ दिया। फिर साल गुजरते गए। दर्द मैंने कई बार इसे तलाश करने की कोशिश की। पुराने दोस्तों से पूछा, पुराने महल में गया, मगर इसका कोई पता नहीं मिला। आखिर में मैंने सोचा शायद वो मुझे कभी माफ नहीं करेगा। और शायद यही वजह थी कि वो वापस नहीं आया। मैंने तस्वीर हाथ में उठाई, इसके पीछे एक बहकिया हुआ कागज था। मैंने उसे खोला। वही खत था। पल पल खत में लिखा था, अगर तुम ये पढ़ रहे हो तू शायद तुम्हें अब भी वो दिन याद है, जब हमने एक दूसरे से बात करना छोड़ दी थी। मैंने तुम्हें बेहद ढूंढा। फिर एक दिन मुझे समझ आया के बाज रिश्ते दूरी से नहीं टूटते, खामोशी से टूटते हैं। मैं तुमसे नाराज था, मगर हमेशा नहीं। एक दिन मैंने तुम्हें दिल से माफ कर दिया। बस तुम्हें पकाने का मौका नहीं मिला। मेरी आंखें नम हो गई। खत के नीचे एक पता लिखा था, एक पुराने कस्बे का। मेरा दिल तेज धड़कने लगा। मैंने फैसला किया कि मैं वहाँ जरूर जाऊंगा। आखिरी मुखड़ा। आज बारिश के बाद गली के कोने में एक पुराना संदूक मिला। इसके अंदर मेरी बचपन की तस्वीर के पीछे एक खत छुपा था। और
रहे हो। वो तुम्हारा इंतजार नहीं कर रहा। वो तुम्हें पहले ही माफ कर चुका है। अगली सुबह मैं इस पते पर रवाना हो गया। कस्बा बहुत छोटा था। लोगों से पूछते पूछते मैं एक पुराने मकान तक पहुंचा। दरवाजे के बाहर एक लकड़ी की कुर्सी रखी थी और इस पर वो बैठा था। वक्त में इसे बदल दिया था। बालों में सफेदी आ चुकी थी। चेहरे पर थकन थी मगर आंखें वही थी। मैं दरवाजे के सामने खामोश खड़ा रहा। इसने मेरी तरफ देखा। कुछ लम्हों तक हम दोनों कुछ नहीं बोले। फिर वो मुस्कुराया और बोला, तुम बहुत देर से आए हो। मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैंने कहा, मुझे लगा तुम मुझे कभी माफ नहीं करोगे। वो आहिस्ता से हंसा। मैं तू बेबी माफ नहीं करोगे। वो आहिस्ता से हंसा। वो संदूक जो बारिश के बाद मिला, आज बारिश के बाद गली के कोने में एक पुराना सिंदूक मिला। इसके अंदर मेरी बचपन की तस्वीर के पीछे एक खत छुपा था। और खत में लिखा था, जिस शख्स को तुम ढूंढ रहे हो वो तुम्हारा इंतजार नहीं कर रहा। वो तुम्हें पहले ही माफ कर चुका है। बारिश अभी रुकी थी। गली में जगह जगह पानी जमा था। मिट्टी की खुशबू हवा में फैली हुई थी। मैं बरसों बाद अपने पुराने महल से गुजर रहा था। अचानक गली के कोने में एक जंग लगा संदूक नजर आया। शायद बारिश के पानी से मिट्टी के नीचे से बाहर आ गया था। मैंने उसे उठाया। इस पर कोई नाम नहीं था। सिर्फ एक पुराना ताला लगा था। न जाने क्यों मैं उसे अपने साथ घर ले आया। मुखड़ा। आज बारिश के बाद गली के कोने में एक पुराना संदूक मिला। इसके अंदर मेरी बचपन की तस्वीर के पीछे एक खत छुपा था। और खत में लिखा था, जिस शख्स को तुम ढूंढ रहे हो वो तुम्हारा इंतजार नहीं कर रहा। वो तुम्हें पहले ही माफ कर चुका है। मैं देर तक वो जमला देखता रहा। मेरे जहन में सिर्फ एक शख्स का नाम आया। वो शख्स जिसे मैं बरसों से तलाश कर रहा था। इंतरा संदूक के अंदर मेरी पुरानी चीजें थी। एक लकड़ी की गाड़ी, कुछ कुंचे, एक टूटी हुई घड़ी और एक तस्वीर में मैं बेहद छोटा था। मेरे साथ मेरा सबसे अच्छा दोस्त खड़ा था। हम दोनों हंस रहे थे। हमने बचपन में वादा किया था, हम कभी एक दूसरे से दूर नहीं होंगे। मगर बड़े